अस्सलामुअलैकुम। जॉब्स इन पाकिस्तान में खुशामदीद। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज़, इस्लामाबाद जॉब्स 2020 की जो जॉब्स आई हुई हैं। लास्ट डेट टू अप्लाई 6 मार्च फॉर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज़, इस्लामाबाद जॉब्स। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज़, इस्लामाबाद रिक्वायर वेल एजुकेटेड, डिसिप्लिन, एक्सपीरियंस एंड हार्ड वर्क कैंडिडेट्स। Applicant must have minimum education of MBA, Masters, M.Sc। अगर किसी की MBA या मास्टर्स या MSc है तो इन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। These jobs are available only for Islamabad city, Pakistan. Government of Pakistan, Ministry of Railways, Islamabad is looking for candidates for the following posts, which are Director Business Development, Deputy Director Financial Analysis, Deputy Director IT, Deputy Director MIC। तो इन जॉब्स के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। ये वाला एडवर्टाइजमेंट मैं आपको लिंक में दे दूंगा, आप वहां से रीड करके अप्लाई कर सकते हैं। जो लास्ट डेट है अप्लाई करने की वो 6 मार्च 2021 है। नेम ऑफ पोस्ट की मैं अगेन रिपीट कर देता हूँ। डायरेक्टर बिजनेस डेवलपमेंट, डिप्टी डायरेक्टर फाइनेंशियल एनालिसिस, डिप्टी डायरेक्टर IT, डिप्टी डायरेक्टर MIC। तो आप यहाँ जाके लिंक के थ्रू अप्लाई कर सकते हैं कि क्या प्रोसीजर है आगे अप्लाई करने का। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना। अल्लाह हाफिज़।